तो फिशिंग किट और मैं मछली पकड़ने आया और ये देखो फिशिंग किट का एक चप्पल खो गया है। हम जहाँ पे मछली पकड़े ये जशर रोड के पास में है दोस्तों, और इसके बगल में एक जाम का पेड़ है। फिशिंग किट जाम तोड़ के लाऊं? चलो जाम तोड़ते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखो जाम के पेड़ में फ्री का जाम हुआ है बहुत सारे, तो हम एक जाम तोड़ते हैं, तोड़ के फिशिंग किट को देंगे। फिशिंग किट जाम खाओगी? इसको क्या बोलते हैं? काला जामुन बोलते हैं। यहाँ बहुत सारे काला जामुन हुआ है। फिशिंग किट एक मैंने तोड़ लिया, ये लो खा लो। सब्सक्राइब बोल दो फिशिंग किट, खा लो।